फ्रेंड्स, इस पैकेट के अंदर एक स्वीटर्न का पैसिव क्रॉसओवर है जो कि 6 डेसिबल पैसिव क्रॉसओवर के हिसाब से भी जाना जाता है। छोटा स्पीकर्स के लिए अच्छा होता है, 4 ओम्स 60 वॉट के लिए। और ये मैं ओपन करता हूँ और ये शायद डबल पैक में है। इसको मैं अब ओपन कर लेता हूँ। देखिए इसमें डबल पैक है। और नेक्स्ट पैकेट को भी मैं खोल लेता हूँ और देखिए इसके अंदर कैसा क्रॉसओवर है। छोटा सा क्रॉसओवर है। इसके अंदर एक कॉइल लगा हुआ है जो कि ऊपर के लिए होता है, एक पीएफ और एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि ट्विटर के लिए होता है। और इसका सारा कनेक्शन वगैरह, इसका ऑडियो सेटअप कैसे करना चाहिए और इसका साउंड क्वालिटी कैसा है, नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा। और ये छोटा सा क्रॉसओवर आपको मार्केट में 70 से 80 रुपए में मिल जाएगा और ऑनलाइन थोड़ा सा महंगा हो सकता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू सो मच। जय हिंद।